117 117 जीवे सरोजयी चेस्फुलं ईश्वरी तत्तजन जलित जलान जीवे सरोजयी चेस्फुलंगेरिकान जीव तत्त शक्ति कृष्ण तत्त शक्तिमान गीता गीता विष्णु पुरनाते ताते प्रमाण अपरियमितस्तु अपरियमितस्तु नं प्रगतिं विद्यमे परं जीवो भूतो महाबाहो जय धार्यते जगन् भूमि जल तेज वायु आकाश पंच विष्णु भक्ति परापक्ता क्षत्रज्ञ तथा परा अविद्या कर्म कृष्ण संग कर्म संगण तृतीय सत्र सते हेना जीव तत्व लया लिखिए लिखी पर तत्व आचन करिल श्रेष्ठ ईश्वर महत्व व्यसे सूत्र देखे परिणाम बाद व्यस भ्रांत बोले उठाइल विवाद परिणामवाद ईश्वर हयन विकारी एत वितर्क विवर्तवाद स्थापिल जे करी वस्तुत परिणामवाद से तो प्रमाण देह आत्मबुद्धि है विवर्ते स्थान अचिंत शक्तियुक्त श्री भगवान ईश्वर इच्छा जगत रूपे पाए परिणाम तथापि अचिंत शक्ति है विकारी प्राकृत चिंता मनीत है दृष्टान्त धरी नाना रत्न राशि है चिंतामणि होते तथापि अमणि नहे स्वरूपे अविर्गीते प्राकृत वस्तुते यदि अचिंत शक्ति है ईश्वरी अचिंत शक्ति इत के विस्मय वेदेर जे प्रणव वाक्य वेदेर निदान ईश्वर प्रणव सर्वस्विश्व धाम सर्वाश्रय ईश्वरी करी प्रणव प्रणव उद्देश तत्वशी वाक्य है वेदेर एक देश प्रणव महावाक्य ताहा करी आच्छादन महावाक्य करी तत्वशीर स्थापन सर्वविद सूत्र कही कृष्णेर विधान मुख्य वृत्ति छाड़ी कहिल लक्षणा व्याख्यान सत प्रमाण वेद प्रमाण शिरोमणि लक्षणा करिले सत प्रमाण ते हानि यही मत प्रतिसूत्रे सजार्थ छाड़िया गुणार्थ व्याख्या करे कल्पना करियाम यही मते प्रतिसूत्रे करेन दूषण तुम्हें चमत्कारी होइल सन्यासीगण सकल सन्यासी सुन श्रीपाद तुम्हें जे खंडिल अर्थ ए नहे विवाद आचार्य कल्पित अर्थ इहा सबे जानी संप्रदाय अनुरोधे तत्व इहा मानी मुखार्थ व्याख्या करी देखी तो मार्बल मुखार्थे लगा लगालो प्रभु सूत्र सकल बृहद वस्तु ब्रह्म कही श्री भगवान सरश्चर्य पूर्ण परतत्व धाम सर्वस्व जितार नहीं माया गंध सकल वेदीर है भगवान जी संबंध तहार निर्देश तहार तारिणी विशेष कोई चीज शक्ति ना मानी अर्धस्वरूप ना मानिले पूर्णता है हानि भगवान प्राप्ति हेतु जिकरी उपाय शरणादि भक्ति कृष्ण प्राप्ति रो सहाय सब विधि उविधि नाम
সাধারণ ভক্তি হইতে হয় প্রেমের উদ্গম, কৃষ্ণের চরণে হয় যদি অনুমান ওই অনুরাগ, কৃষ্ণ বেণু অন্যত্র তার নাহি রহে এ রাগ। পরম পুরুষার্থ সেই প্রেম মহাধন, কৃষ্ণের মাধুর্য রস তাহার আস্বাদন। সেই প্রেমা প্রেমা হইতে পায় প্রেমা হইতে কৃষ্ণ বস, প্রেমা হইতে পায় কৃষ্ণের সেবা সুখর। সম্বন্ধ বিদীয় প্রয়োজন নাম এই তিন অর্থ সর্বসূত্রীর পর্যাবসান। এই মত সর্বসূত্রীর ব্যাখ্যান শুনিয়া সকল সন্ন্যাসীকে কহি বিনয় করিয়া, বেদময় মূর্তি তুমি সাক্ষাৎ নারায়ণ, ক্ষম অপরাধ পূর্বে যইছে কৈনু নিন্দন। তৈছে ওই সেই সেই হইতে সন্ন্যাসী ফিরে গেল মন, কৃষ্ণকর নাম সদা করে গ্রহণ। এই মতে তা সবার ক্ষমি অপরাধ, সবারই কৃষ্ণ নাম করিল প্রসাদ। তবে সকল সন্ন্যাসী মহাপ্রভুকে লইয়া ভিক্ষা করিলেন সবে মধ্যে বসাইয়া। ভিক্ষা করে মহাপ্রভু আইলার বাসা ঘর, হেন চিত্র লীলা করে গৌরাঙ্গ সুন্দর। চন্দ্রশেখর তপন মিশ্র আর সনাতন, দেখি আনন্দিত সবাকার মন। প্রভুরে দেখিতে আইসে সকল সন্ন্যাসী, প্রভুর প্রশংসা করে সব বারাণসী। বারাণসী পুরী আইল শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য, পুরী সর্বলোক হইল মহাধন্য। সর্বলক্ষ লক্ষ লোকে আইসে প্রভুরে দেখিতে, মহাভীড় কৈল দ্বারে না পারে প্রবেশিতে। প্রভু যুগে ধ্যান বিশ্বেশ্বরের দর্শনে, লক্ষ লক্ষ লোক আসি মিলে সেই স্থানে। স্নান কৃতি যবে যায় গঙ্গা তীরে, তাহাই লাগিল সকল লোক ভাই মহাভীড়ে। বাহুতলি প্রভু বলে বল হরি হরি, হরিধ্বনি করে লোক স্বর্গমর্ত ভরি। লোক নিস্তারিয়া প্রভু চলিত হইল মন, পাঠাই বৃন্দাবনে পাঠাইল শ্রী সনাতন। রাত্রি দিবসে লোকের শুনি কোলাহল, বারাণসী ছাড়ি প্রভু আইলা নীলাচল। এই সব লীলা কহিবাকে বিস্তার করিয়া, সম্পর্কে সংক্ষেপে কইলাম প্রসাদ পাইয়াম। শ্রী চৈতন্য এই পঞ্চত্বরূপে শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য, কৃষ্ণনাম প্রেম দিলা বিশ্ব কইল ধর্ম। মথুরাতে পাঠাইল রূপ সনাতন, দুই সেনাপতি কইল ভক্তি প্রচার। নিত্যানন্দ গোসাঁরি পাঠের গৌড় দেশে, তিনহ ভক্তি প্রচারিলা অশেষ বিশ্বাসে। আপনে দক্ষিণ দেশ করিলা ভ্রমণ, গ্রামে গ্রামে কইলা কৃষ্ণ নাম প্রচার। সেতু অন্ধ পর্যন্ত কইল ভক্তির প্রচার, কৃষ্ণ প্রেম দিয়া কইল সবার নিস্তার। এই তো কহিল পঞ্চ তত্ত্বের ব্যাখ্যান, ইহার শ্রবণে হয় চৈতন্য তত্ত্ব জ্ঞান। শ্রী চৈতন্য নিত্যানন্দ অদ্বৈত তিনজন, শ্রীবাস গদাধর আদি যত মহাভক্তগণ। সবার কার পাদপদ্মে কোটি নমস্কার, তাহা জইছে কই কিছু চৈতন্য বিহার। শ্রী রঘুনাথ পদে জরাস, চৈতন্য চৈতামৃত কহি কৃষ্ণ দাস। এতেই চৈতন্য চৈতামৃতে আদি খণ্ডে পঞ্চদক্ষান নিরূপণ নাম সপ্তম পরিচ্ছেদ। আবি আবি আমলোক নিঃসবন কিয়া। হে চৈতন্য মহাপ্রভু জব কাশী মে রহনে লগে, কাশীকে সবই লোক মহাপ্রভু উদ্ধার কিয়া, কেউ কেবল রহ গিয়া মায়াবাদী সম্প্রদায়। মহাপ্রভু বিচার কিয়া করলে লগে, এ সবকে তো আমি উদ্ধার কিয়া, কিন্তু কোন রহ গিয়া শঙ্করপন্থী লোক। শঙ্করাচার্যকে তত্ত্বকে মানে বালে লোক এ কেবল রহ গিয়া। इसलिए महाप्रभु विचार करने लगे, इस अवतार में सबको मुझे प्रेम देना पड़ेगा। छह प्रकार के लोग तो भाग गए था, किंतु महाप्रभु सबके चोटी पकड़ करके सबको प्रेम प्रदान करने लगे। केवल रह गया कौन? माँ सन्नास मायावादी लोग, अद्वैतवादी के लोग, शंकर फिलोसोफर। इसी से चैतन्य महाप्रभु वह ब्राह्मण के आग्रह से उनके घर में प्रसाद ग्रहण किया। ऐसे तो महाप्रभु जाते नहीं थे, किंतु तथापि महाप्रभु मन में विचार करने लगे, ये
केवल मायावादी तो लोग रह गए। इसलिए महाप्रभु वो ब्राह्मण के घर में निमंत्रण स्वीकार कर लिया और वो ब्राह्मण सभी सन्यासी को अपने घर में बुलाया, विशेषकर अद्वैतवादी मायावादी सन्यासी को बुलाया। महाप्रभु जानबूझ करके पैर के धोने के स्थान में पाद आदि धो करके उसी स्थान पर बैठ गए और देख फिर महाप्रभु ने किया कि अपने सुंदर सौंदर्य जो माधुरी जी को उन्होंने विस्तार किया, देख करके मायावती लोग आश्चर्य हो गए। महाप्रभु की ऐसी दिव्य ज्योति प्रभाव आदि देख करके सब आश्चर्य हो गए। तो उस समय उनके जो स्वा महावती के समय जो प्रधान विषय प्रकाशानंद सरस्वती उन्हें महाप्रभु के दयनगर के बुलाया और ऊपर बैठा और महाप्रभु के साथ यूँ ही वार्तालाप करने लगे। सन्यासी होकर के तुम सन्यासी के साथ क्यों मिलते नहीं हो? सन्यासी सन्यासी के साथ मिलना चाहिए और तुम तो केशव भारती के धन केशव भारती के शिष्य हो तो इसलिए अर्थात भारतीय संप्रदाय हो गया। महाप्रभु जो सन्यास लिए थे किससे? केशव भारती से, जो भारतीय संप्रदाय है। तो आप क्यों हम लोग के संप्रदाय में क्यों नहीं आते हो, सन्यास संप्रदाय में क्यों नहीं आते? तब उस समय महाप्रभु ने ये भी बताया ये और फिर भी वो कहने लगे जब सन्यासी होकर के सन्यास धर्म पालन नहीं कर रहे। सन्यासी का धर्म क्या है अद्वैतवादी के अनुसार? वेदांत तो अध्ययन, वेदांत तो शास्त्र पर चर्चा करना और विशेष करके अहं ब्रह्मास्मि प्रज्ञान ब्रह्म सर्वं कलिदं ब्रह्म, इस समस्त के क्या पालन करना चाहिए और उसी प्रकार ध्यान में बैठना चाहिए। किंतु आप प्रभाव ही दिखी तुम्हारा साक्षात नारायण, आपके जो प्रभाव तो दिखा आप ऐसे लग रहे हैं आप साक्षात भगवान नारायण जी से, किंतु ऐसे नारायण होकर के आप ऐसे हिनाचार क्यों करते हैं? अर्थात वेदांतिक सन्यासी के तहत जो वैशिष्ट है उसका पालन क्यों नहीं करते हैं? तो महाप्रभु ने कहा ये वास्तव रूप में मेरा कोई शास्त्र ज्ञान नहीं है, संस्कृत के ज्ञान नहीं है। तो एक दिन मैं गुरुदेव के पूछा, गुरुदेव वेदांत पढ़ना तो मेरे लिए नहीं होगा क्योंकि शास्त्र में प्रभु तो ज्ञान नहीं रहने पर वेदांत वो आलोचना नहीं कर सकते हैं। ऐसा वेदांत का विशेष करके शंकराचार्य की जो सिद्धांत जिसको कहा जाता है शंकर भाष्य, मायावाद भाष्य व शंकर भाष्य टीका जो है, शंकर भाष्य के जानने के लिए क्या चाहिए? प्रभुत शास्त्र ज्ञान चाहिए, संस्कृत में ज्ञान होना चाहिए। महाप्रभु से महाप्रभु कहने लगे, एक दिन मैं गुरुदेव के पास जाकर के पूछा, गुरुदेव मेरे तो संस्कृत में ज्ञान नहीं है तो इसको मेरा मैं क्या करूँ? तो गुरुदेव ने कहा ठीक है, मूर्ख दिख गुरु मरी कर शासन मूर्ख तुम्हें नहीं वेदांत अधिकार कृष्ण मंत्र से कृष्ण नामुसार महा। उसमें गुरुदेव ने मुझे कहा ठीक है, इस कलयुग में एकमात्र नाम करो, कहते हैं मूर्ख तुम्हें तुम्हार न तुम्हार नहीं वेदांत अधिकार कृष्ण मंत्र जप सदा यही मंत्र सार कृष्णनाम हुई दीपावे संसार मोचन, कृष्णनाम कृष्ण मंत्र हुई दीपावे संसार मोचन, कृष्णनाम हुई दीपावे कृष्णेर चरण।
मंत्र और नाम की महिमा बता रहे हैं स्वयं महाप्रभु। कृष्णनाम जप ये समस्त जो है मंत्र के सार है। और कृष्ण मंत्र होते हवे संसार मोचन, एक कृष्ण मंत्र जप करते करते आपके संसार दशा अपने आप नष्ट हो जाए। कृष्णा और कृष्ण नाम होते पावे कृष्ण चरण। यद्यपि नाम और मंत्र में कोई भेद नहीं है, यही नाम से मंत्र और नाम नाम में कोई भेद नहीं है, तथापि शास्त्र में कहा जाता है नाम और मंत्र में विशेष वैशिष्ट्य क्या है। नाम कहते कहते संबोधन आत्मक पद कहा जाता है। क्या बोला? संबोधन भगदीप केश है, हे कृष्ण है, हे राधि, इसको कहा जाता है संबोधन पद। ऐसे कोई व्यक्ति दूर में है तो उसके जोर से क्या करना चाहता है, हे शब्द करके उसे पुकारना पड़ता है, है? इसलिए महाप्रभु क्या कहने लगे, ये कृष्ण नाम जो है ये संबोधन आत्मक कहा गया, और कृष्ण मंत्र जो है ये कौन सा है, संप्रदान कारक कहा जाता है। कारक विभक्ति में ये संप्रदान कारक कहा जाता है। कारक छह प्रकार भी होता है। कितने प्रकार के कारक होता है? विभक्ति कितने प्रकार होता है? सात प्रकार, सात, सेवन टाइप्स ऑफ विभक्ति। कारक होता है, छह प्रकार कारक होते हैं, कृति कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और अधिकरण कारक। इसलिए कारक होता है केसेंडिंग जिसको कहा जाता है, इंग्लिश में कहा जाता है केसेंडिंग कारक होता है। और जो नाम में कौन सा कारक, नाम महामंत्र में संबोधन, उसमें होता है संबोधन प्रकार, संबोधन पद होता है, इसे कारक नहीं कहा जाता है। तो हे कृष्ण, हे राधे, हे कृष्ण, हे शब्द के द्वारा पहले संबोधन की जाती है। जैसे कोई व्यक्ति दूर में है, हे राम यदि कहा सुन, हे राम इधर आइए, है कि नहीं, हे शब्द व्यवहार हो जाता है। कोई व्यक्ति दूर में है उसे क्या कैसे पुकारोगे, हे वो शब्द आदि के द्वारा, हे सैम इधर आ जाओ, तो हे शब्द के द्वारा होता है संबोधन पद का। और संप्रदान कारक होता है सबको अर्पित करना, जिसमें चतुर्थी विभक्ति होता है। कौन सा विभक्ति होता है? चतुर्थी विभक्ति होता है। इसलिए मंत्र में संप्रदान में क्या होता है, विशेष वैशिष्ट्य के अपने को अर्पित कर देना है। संप्रदान, संप्रदान में सम्यक रूपे अर्पण करना, दान करना है, ये संप्रदान का उसमें चतुर्थी विभक्ति होता है। इसलिए मंत्र में क्या सब चतुर्थी विभक्ति है, इसमें है वल्लभायो, ये चतुर्थी विभक्ति है। इसलिए नाम में होता है संबोधन पद और मंत्र में होता है चतुर्थी विभक्ति, संप्रदान कारक होता है, ये विशेष विशेष दिखाए। जैसे कृष्ण गोविंद गोपीजन वल्लभ, तीन नाम तो है गोपाल मंत्र में, एक्चुअल क्या है तीन नाम है, गोविंद न कृष्ण गोविंद और गोपीजन वल्लभ। हाँ सुनिए, सख वत्सल और माधुर्य भाव इसमें है, स्पर्श दिख है, आज क्यों जो है लास्ट में क्या स्वाहा मैंने अर्पित कर देना। नाम मंत्र में ये विशेष वैशिष्ट अधिकार है, क्यों अपने को पहले समर्पित करें,
इसका कहा जाता है कृष्ण मंत्र जप सदा ई मंत्र सा कृष्ण मंत्र हो भी संसार मोचन। कृष्ण मंत्र गोपाल आदि मंत्र के कार्य क्या है? संसार के प्रति विरक्ति भाव पैदा कर देना है, मैंने जड़ीय वस्तु के प्रति आपके विरक्ति व अनासक्त हो जाओ है। आपके भजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपको कैसे पता चलेगा है? या हमारी भक्ति है हम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कैसे पता चलेगा है? पोखर में कितना पानी है, हाउ मच वाटर इन द पॉन्ड, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? एक बांस को पोखर में गाड़ दो और उस बांस को नाप करके एक हाथ दो हाथ पाँच हाथ छः सात आठ नौ दस हाथ, तो तब आपको पता चलेगा इस पोखर में कितना पानी है, दस हाथ पानी है कि पाँच हाथ पानी है, यानी पोखर के गहरता कितना है, पानी की गहरता है कि नहीं। ठीक उसी प्रकार हमारा भजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये कैसे पता चलेगा, और कितना पानी कितना भजन हम कितने करते जा रहे हैं, कितने परिमाण मेरा अनर्थ निवृत्ति हो गया। जितना परिमाण अनर्थ निवृत्ति होता है उतना ही परिमाण आप भजन में अग्रसर हो रहे हो है, ये वास्तव सत्य है। आपके अनर्थ जितने दूर होते जाएगा उतना ही आप भगवान की तरफ जा रहे हो। भजन के हम भगवान की तरफ कैसे चल रहे हैं, भगवान की कैसे सेवा कर रहे हैं, भगवत सेवा हो रही कि नहीं है। जैसे दिल्ली से ट्रेन आ रही है दिल्ली से चल करके कहाँ आ रही है, मथुरा, दिल्ली मथुरा मानो ट्रेन है, दिल्ली आगरा ट्रेन है ना, तो इसी प्रकार मानो आप दिल्ली से आप बैठे ट्रेन में, ट्रेन जितना ही मथुरा की तरफ आने लगी और दिल्ली उनके उतना ही तरफ के पीछे रह जाता है, मथुरा आगे ही रहता है कि नहीं है? ठीक उसी प्रकार हम भजन में कितने आगे बढ़ रहे हैं तो इसको नापने के लिए उसी प्रकार विचार है। तो वो विचार क्या है, इसलिए श्रीमद् भागवत उसके कहते हैं भक्ति परेशान हो विरक्ति और नत्र चैषत्री का एक कालो है। भक्ति माने भगवत सेवा, इसके कई बार तो मैंने व्याख्या किया शास्त्र में कहा जाए भक्ति भक्ति हम कहते हैं भक्ति भक्ति शब्द करते भजते सेवते इति भक्ति सेवा भक्ति है। कोई संसार के लोग संसार की सेवा आदि करते माया सेवा हो जाता है, और जब भगवान की सेवा होता है वो चित्त सेवा व प्रगति होता है। सीधी बात, एक माया सेवा और एक चित्त सेवा अपराकृत सेवा, जिसे ट्रांसेंडेंटल सर्विस होता है। हम ट्रांसेंडेंटल सर्विस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसकी तात्पर्य जो कैसे हम नापेंगे, जब हम भक्ति कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। इसलिए भक्ति क्या है, भजते सेवा भक्ति, नाम सेवा, कीर्तन सेवा, ये सब क्या है, भक्ति का है, भक्ति शब्द करते सेवा है। ये नौ प्रकार की भक्ति दिखा है, श्रवण कीर्तन विष्णु स्मरण पाद सेवन अर्चन बंधन दस सख आत्म निवेदन, ये नौ प्रकार की भक्ति के लक्षण कहा गया है। अथवा श्रीमद् भागवत में ये भक्ति रसम सिंधु में 64 प्रकार की भक्ति का अंग बताया गया है। प्रथम क्या है, आदु गुरुपदाश्रय, पहले टेकिंग शेल्टर लोटस फीट ऑफ गुरु, गुरुपदाश्रय, दीक्षा ऋषि नाम मंत्र फॉर्म गुरु, शिक्षा लर्न फ्रॉम शास्त्र है शास्त्र ज्ञान दीक्षा शिक्षा, विश्रम भेनो गुरु सेवा है इंटीमेसी सर्व लोटस फीट ऑफ गुरु, विश्रम भेनो गुरु सेवा, ऐसे करते करते 64 प्रकार की भक्ति के अंगों के बारे में बताया गया भक्ति सामग्री। तो इस अंग में कितने अंग आप पालन कर रहे हैं ये आपको विचार करना पड़ेगा ऐसे, और कितने में भजन करते हैं वो आपको पता चल जाता है। इसलिए भक्ति भक्ति क्या, फिर भक्ति के जो लक्षण क्या बता रहे हैं,
परेश अनुभव पर भगवान के प्रति अनुभव होगा है समझे। और जितने अनुभव होता रहेगा उतना ही तुम्हारे संसार के प्रति क्या होगा विरक्ति आ जाएगा। विरक्ति समझते हो ना सकते हो जाएगा। ये सीधी बात कहा किंतु एक साथ में जैसे दो एक म्यार में दो तलवार नहीं रह सकते हैं एक ही म्यार में जो है एक ही तलवार रहता है। देखा तलवार देखा सोड है ऐसे रखते हैं है म्यार में रखा जाता है। ये कहते हैं एक ही म्यार में दो तलवार नहीं रह सकते यू कैन नॉट कीप द टू सोड इन साइड है पक्ष ऑफ द सोड है वो एक ही तलवार रहता है। तात्पर्य क्या है ना भगवान की सेवा यदि करें माया सेवा हम छोड़ देंगे और माया की सेवा करें तो भगवान की सेवा हम छोड़ देंगे। तो सेवा तो है ही सब कर रहे हैं समझ रहे एक माया की सेवा हो जाता है और एक कृष्ण सेवा हो जाता है। तीसरी क्या है एक मिश्रण सेवा भी होता है कुछ माया की सेवा कर लेते हैं और कुछ भगवान की सेवा आदि कर लेते हैं। इसमें कहा जाता है तीसरी पंथा कहा जाता है भक्ति है, कहते हैं ऐसे तीसरी ये नहीं होगा। भक्ति यदि हो ये शुद्ध भक्ति हो तो शुद्ध नाम उच्चारण हो रहा है। जैसे जैसे तुम्हारी भक्ति होते जाएगा उसके अनुसार आपकी शुद्ध नाम उच्चारण होगा। फिर पहले अभी नाम के उपकार हैं जो जो नाम मंत्र दे दिया गया कैसे फंसेगा। शुद्ध नाम यदि करें तीन प्रकार के नाम भी कहा गया एक नाम अपराध होता है एक नाम आभास होता है और तीसरी नाम अपराध होता है। तो उसके आपके नाम अपराध हो रहे हैं कि शुद्ध भक्ति हो रहे इसको को जानने के लिए शास्त्र ज्ञान कहा गया। भक्ति परेशान हो परमाणु श्रेष्ठ में अनुभूति होगा है विरक्ति अन्यत्र यानी भगवत सेवा छोड़कर के और वस्तु के प्रति क्या हो जाता है इसको विरक्ति हो जाता है। विरक्ति माने आसक्ति रहित हो जाता है आसक्ति क्योंकि एक ही समय में कृष्ण के प्रति आसक्ति और संसार के प्रति आसक्ति अथवा कृष्ण के भजन और माया के भजन एक साथ में नहीं चलता है। जहाँ कृष्ण तहाँ नहीं माया अधिकार ऐसा इसलिए कहते हैं यह हम भक्ति कैसे कर रहे हैं उसे कैसे पता चलेगा। बोले मंत्र आदि जप करते करते आपके चित्त कितने परिमाण भगवान में आपके मन स्थित हुआ है आपको देखना पड़ता है अपने आप अपने अपने आपको नापने सीखो है कोई दूसरे नाप करके बता दे गलत हो सकता है। इसलिए कह रहे हैं नहीं अपने आप को नापो या आपकी शुद्ध भक्ति हो रहा है कि नहीं हो रहा है ऐसा। इसलिए कहते हैं इसके उदाहरण दिया गया भक्ति पर विरक्ति चौस्त्री को एक काल एक ही काल में एक ही समय तीन वस्तु जो प्रकटित होता है क्या क्या जिस प्रकार उदाहरण दे रहे हैं आपकी भोजन करने से जैसे आपके भोजन की लालसा दूर हो जाता है पेट भर गया है कि नहीं है कितना रसगुल्ला खाओगे एक दो तीन चार पाँच छः रसगुल्ला आपको दिया गया है। यदि आपके 20-25 रसगुल्ला आपको बोले नहीं इसको खाना पड़ेगा यदि ज़बरदस्ती आप खा लिख लिया तो क्या होगा उल्टी हो जाएगी देना के लेना पड़ जाता है समझ में आएगी देना के लेना पड़ जाता है। तो भक्ति की उसी प्रकार कर रहे हैं जितने परिमाण तुम्हारे नाम के प्रति रुचि होगा उसी उतने ही परिमाण संसार के प्रति और रुचि आ जाएगी। एक रुचि होता है और एक और रुचि होता है मैंने खाने की जैसे कोई इच्छा नहीं और रुचि है कि नहीं है समझ में आया। तो इसी बार कह रहे हैं ये भक्ति परेशान हुआ भक्ति के तीन लक्षण बता रहे हैं
इस श्लोक में श्लोक में का भागवत में करे भक्ति परेशान भव विरक्ति अन्नत्र चैषत्रि का एक काल प्रपद मन तुष्टि पुष्टि खुद खुद निवृत्ति तथा अनुभास। जिस प्रकार आप भोजन करो जितने ग्रास भोजन करते जा रहे हो उतने परिमाण आपके भूख निवृत्ति होते जा रहे, भूख कम होती जा रही। क्यों आप बोलते हैं मानो आप हर रोज 5 रोटी खाते हो तो आप 2 रोटी खाई तो उतना परिमाण आपके पेट भरा। जब तक आप 5 रोटी नहीं खाओगे तब आपके पेट नहीं भरेगा, है कि नहीं? किंतु आप कम भोजन करें तो पेट खाली रहेगा, फिर कुछ समय के बाद भूख लगेगा। ये संसार की चीज़ बता जाते। किंतु कोई यदि परिपूर्ण रूप से पूरा भक्ति कर ले, भजन कर ले, जैसे मैंने कहा उसके पेट भरते कितने 5 रोटी में, 5 रोटी वो खा ले है, इसलिए उसके बस 8-9 घंटा तो चलेगा, है कि नहीं? 8 अथवा 9 घंटा चलेगा। एक बार पेट भर लेने से, पेट भर करके भोजन करने से कितने घंटे चल जाता है? 8-9 घंटे चल जाता है कि रात्रि काल में तो और भी ज़्यादा होता है, 12 घंटा तक चला जाता है। जैसे आप रात को 8:30 बजे या 9 बजे आपने प्रसाद लिया है, फिर अभी सुबह कितने बजे भोजन करोगे? 8:30-9 बजे तो 12 घंटे हो गए ना। ए पी एम था, अभी ए एम हो गया, समझ में आ रहा है? रात्रि 9 बजे आपने मैंने भजन किया है पीएम, और दोपहर को फिर दूसरे दिन दोपहर को आप किस बजे? 9 बजे आप ब्रेकफास्ट ले रहे हो, तो कितने समय हो गया? 12 घंटा हो गया ना। हैं, शास्त्र में कहा 12 घंटे से अधिक पेट को खाली रखना नहीं चाहिए, भजन करना चाहिए है, और 8 घंटे अंतर भजन करना चाहिए। चलो 12 घंटे, रात को हम जो 9 बजे 8:30 बजे भजन लिया तो कितने घंटा हो गया? अभी 12 घंटा हो गया। 8:30 बजे आपको जो है ब्रेकफास्ट लेना चाहिए, नहीं तो शरीर में वो नुकसान होगा, पित्त पड़ जाएगा है, वो शरीर के लिए ठीक नहीं रहेगा। शरीर के ठीक रखने के लिए शास्त्र की विधि को आपको पालन करना पड़ेगा। एक व्यक्ति दुबला पतला क्यों है? ठीक है कि जो विधि के पालन नहीं कर रहे हैं, मैंने शास्त्र जी विधि दिया गया, भोजन करना चाहिए था 5 रोटी, आप 2 रोटी खा के उड़ गए, 3 रोटी के भोजन रह गया कि नहीं पड़ी? एक जुबा लड़का को भोजन के लिए 5 रोटी मैंने कहा, चलो एक उदाहरण दे रहा, किंतु उन्होंने कितना रोटी खाई 7 दिन में? 2 रोटी खाई, तो 3 रोटी की भूख रह गई कि नहीं रह? और उससे उसे क्या होता है? शरीर की क्षीणता आ जाता है, क्षीणता माने दूसरे दिन दुबले पतला हो जाता है, और कोई कारण नहीं। अथवा शरीर में कोई बीमारी होगा सर जिससे खा नहीं पा रहे हो, अथवा खा भी ले और उनके शरीर में जो बीमारी है वो खा लेते हैं और आप रह जाते हो, है कि नहीं? इसके उदाहरण क्या है? जैसे मछली पकड़ने के लिए एक जाल बिछाया जाता है, उसमें मछली घुस जाता है कि नहीं? और उसके साथ ही साथ उसकी उसके अंदर में एक सर्प भी घुस गया तो क्या करेगा? तो जितने वो उसके अंदर में जो मछली था, सर्प क्या करेगा, सांप क्या करेगा? सारी मछली को खा जाएगी, है कि समझ है? जैसे बंगाली लोग जानते हैं, जैसे बाकी क्या ना बाकी है, हिंदी में क्या बोलता है दिखाने से, मछली पकड़ने के लिए एक प्रकार एक जाल होता है और वही उसको जो है इसके द्वारा बनाया जाता है, कोकोनट सीक के द्वारा बनाया जाता है। जैसे झाड़ू बनते हैं ना, ये झाड़ू की जो है कोकोनट सीट है सर, तो उसके देव बनाते हैं वो, इसके बंगाली लोग इसको अच्छी तरह से जानते हैं। बाकी चौड़ा और क्या क्या बोलते हैं उसे नाम कहा गया। तो एक बार मछली जब बांकी में माने वो जाल में फंस जाता है
और सांप आकर के उसे प्रवेश करे तो सांप क्या करेगा, मछली को खा जाएगा। ठीक उसी प्रकार हम भक्ति तो कर रहे हैं किंतु पिशाचिनी हमारे पास जो है वो पिशाचिनी क्या करती है, गोस्ट वो सब खा जाने है। आज ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी कहते जा रहे हैं, कृष्ण मंत्र जपो सदा यही सार, और कृष्ण मंत्र होते हुए संसार मोचन। कृष्ण मंत्र जप करने से आपके संसार मोचन हो जाए, संसार दशा जो है करें कृष्ण मंत्र, और कृष्ण मंत्र कृष्ण नाम होते पावे कृष्ण चरण कमल। कृष्ण नाम जप करने से क्या फल मिलेगा हमें, कृष्ण चरण कमल यानी प्रेमधन प्राप्ति होगा। आज कृष्ण नाम जप करने कृष्ण मंत्र जप करने से क्या होगा बताओ, अभी तो बताया क्या हुआ, संसार दशा क्षय हो जाएगा, मैंने विषय से हमारा अपना नाशक्ति दशा आएगा। इसलिए आपको देखना पड़ेगा जितने परिमाण आप संसार से प्रति अनासक्त हो गया उतने परिमाण भक्ति की तरफ आप बढ़ रहे हो, है कि नहीं। जितने परसेंटेज आप भक्ति कर रहे हो और उतना ही तो पीछे चलते जा रहे हो। जैसे मैंने उदाहरण दिया दिल्ली से गाड़ी चल करके कहाँ आ रही है, मथुरा आ गए है। तो जितने दूर हम दिल्ली से चढ़ के मथुरा के लोग अग्रसर होते हैं उतना ही वो दिल्ली पीछे पड़ जाता है और मथुरा आगे हो जाता है। हाँ समझ, जैसे मानो एक उदाहरण दो दिल्ली से मथुरा कितने किलोमीटर है, 100 किलोमीटर मान लिया जाए है। और दिल्ली से आप चढ़ा ट्रेन में है 40 किलोमीटर आप चलना शुरू कर दिया, ट्रेन आ गया 40 किलोमीटर ठीक है, 40 किलोमीटर आगे चले तो 60 किलोमीटर मुझे रह गया, अर्थात 40 किलोमीटर जो है दिल्ली पीछे रह गया है। ऐसे करते हुए गाड़ी जितने परिमाण मथुरा की तरफ आ जाता है वो उतना ही दिल्ली पीछे रह जाता है, ये उदाहरण दे रहे समझ रहे। तात्पर्य क्या है, हम जितने परिमाण हम कृष्ण भजन कर रहे हैं उतना ही परिमाण संसार के प्रति आसक्ति कमते जाए। इन आसमें क्योंकि कृष्ण में आसक्ति रहे और भगवान में आसक्ति रहे एक ही साथ में तो नहीं हो सकता। रवि रजनी कभू नहे एक ठान, अंधकार और सूर्य के आलोक एक साथ में नहीं रह सकते हैं। ठीक उसी प्रकार हम भजन जो कर रहे हैं इसके तरीका उसी प्रकार है, हम जितने परिमाण भगवान की तरफ बढ़ रहे हैं उतने परिमाण हमें संसार के प्रति अनासक्त हो जाए, सीधी बात है। और जितने परिमाण कृष्ण के प्रति अनासक्त उतने परिमाण कृष्ण भक्ति आ जाए। इसलिए भक्ति की जो हमारे यहाँ हो रहे हैं उसके नापने के तरीका कहा गया इस श्लोक में, भक्ति परिसर अनुभव विरक्ति अन्यत्र चैस्त्री को एक कारण यथा प्रबुद्ध मानस तुष्टि पुष्टि खोज निवृत्ति। जे एक व्यक्ति भोजन जितना भी करते जा रहे हैं उतना ही परिमाण से खुद निवृत्ति मैंने भूख की इच्छा कम होती जाएगी। आज ये हो गया इसलिए भक्ति परेश, और दूसरी क्या है परेश अनुभव अनुभव परेशा अनुभव, भगवान के प्रति उतना ही अनुभव होगा, अनुभव होगा। जैसे अनुभव हम कैसे करते हैं, चमड़ा के द्वारा त्वचा के द्वारा, चमड़ा माने चमड़ा, इसलिए हम लोग के शरीर में सबसे बड़ा अंग क्या है त्वचा है, पंच कर्मेंद्रिय पंच ज्ञानेन्द्रिय पंच महाभूत है ये सब रखा है ना। तो इसी के तत्व आपको जानना पड़ेगा है? जितने परिमाण आप कृष्ण की भक्ति करोगे उतना ही परिमाण आपके संसार के प्रति अनासक्त हो जाए, ये तो भक्ति ही परिश्रम है विरक्त में। और चैसत्री को एक काल, और एक ही साथ में ये तीन वस्तु रहेगा, ऐसा समझ क्या भक्ति सेवा वृत्ति, कृष्ण के प्रति आसक्ति और संसार के प्रति अनासक्ति है।
यही दिखा दिया। यदि कहो ना कृष्ण के प्रति भी हम आसक्ति भी रखते हैं और माया के प्रति भी आसक्ति रखते हैं, बोले ये नहीं होता है, होगा एक एक ही साथ में दो नहीं होते। हम लोग तो दो करने का प्रयास करते हैं, कृष्ण भजन भी थोड़ा कर लिया और थोड़ा संसार की कथा भी हम बोल देते हैं, संसार की कथा भी सुन लेते हैं, नहीं वो भक्ति नहीं होता उसमें। वो भक्ति कैसे होता है, कभी कहाँ कहाँ और आरोप सिद्ध भक्ति हो जाता है, कहाँ कहाँ वो संग सिद्ध भक्ति के रूप में दिखाई पड़ता है। भक्ति के तीन प्रकार भक्ति है, आरोप सिद्धा, संग सिद्धा और सर्व सिद्धा भक्ति। पहली दशा में जो होता है आरोप करना पड़ता है जबरदस्ती करके, अनुभव तो है ही नहीं, इसलिए उसको क्या करते हैं आरोप करना पड़ता है। आरोप समझ लो एडप्शन है, आरोप होते जा रहे हैं, आरोप सिद्ध भक्ति। जो भक्ति वास्तव रूप में शुद्धता नहीं है इसको ना आरोप करते हैं, इसको आरोप सिद्ध भक्ति कहा जाता है। संग सिद्धा संगीन सिद्ध जायती थी संग सिद्ध भक्ति। संग सिद्ध भक्ति में क्या होता है, 64 प्रकार की गुण हृदय में आ जाता है, है? और सर्व सिद्ध भक्ति में जब अनर्थ निवृत्ति हो जाती, समस्त अनर्थ चले जाते हैं, तब जीव भगवत की कृपा से अपने स्वरूप की ज्ञान कर लेते हैं। हाँ, ये जो ऊपर से शरीर देख रहे हैं, मेल शरीर अथवा फीमेल शरीर जो है, ये क्या है, क्या चीज़, इसी की कहा जाता है स्थूल शरीर है, हाँ, इसलिए उपाख्यान में कहा गया भरत महाराज किस शरीर में रहे, स्थूल शरीर में रहे था, हाँ? राजा थे, और भजन करते करते धीरे धीरे उन्हें अपने ये विचार करने लगे। इसमें समय भी लगता है, एक दिन में नहीं हो जाता। संग सिद्धा भक्ति के क्या लक्षण है, कितने लक्षण होता है, वो भी भक्ति के मत के क्या बोले 26 प्रकार की गुण आ जाता है उसमें, 26 क्वालिटीज ऑफ वैष्णव का आगे आज कृपालु अक्रद सत्य समसार मदान्न मैत्री ये समस्त दिखाया गया, 26 प्रकार के गुण आ जाते। आप हिसाब करो आपके 26 प्रकार के कितने गुण हैं, यदि गुण वो आ गया तो आप उसी के अनुसार भक्ति कर रहे हैं, है? और फिर यही चित्त जितने हमारे शोधन होते जाएगा उतना ही परिमाण भगवत प्रेम उत्पन्न होगा। आज एवं गत सपनाम कृत्वा जतानु रागो द्वितीय हसौती अथो रोदी रोती गायनु माधवत नृत्यति लोकवाच्य। तो इसमें हम जो कहते जा रहे हैं ये कृष्ण मंत्र जपो सदा, यही मंत्र सार, और कृष्ण मंत्र होते पावे संसार मोचन, कृष्ण नाम होते पावे कृष्ण चरण, नाम के द्वारा ही जो है हम भगवत प्रेम और भगवान की प्राप्त कर सकते हैं। समझ नहीं, आप कुछ भी कर ले, शास्त्र अध्ययन कर ले, शास्त्र ज्ञान ये क्या है, कौन सा भक्ति मंत्र बताता है, संग सिद्ध भक्ति का, संग सिद्ध भक्ति जहाँ पर ये समस्त गुण धीरे धीरे आपके हृदय में आ जाता है, है? इसलिए उसमें क्या होगा ना, ज्ञान वैराग्य अपने आप आ जाता है। इसलिए उसके प्रमाण दे रहे भी विष्णु शक्ति पर क्या बोले, ज्ञान वैराग्य जत अहितुकम है, शास्त्र ज्ञान और संसार के प्रति अनासक्त, ये दो लक्षण आ जाएगा, और तीसरी जो है सर्व से सर्व ज्ञान आ जाएगा, धीरे धीरे अनुभव होगा, है? ये सद्गुण जो हमने बताया है ये संग सिद्ध भक्ति में आ जाता है। सुनो, संग सिद्ध भक्ति में ये समस्त सद्गुण आ जाता है, कृपालु होता है वो, कृपालु अक्त द्रोह, जो तुम्हें द्रोह करने वाले जो है उसके द्रोह के क्या करते हो आप लेते नहीं,
वैष्णव नहीं लो अकृतज्ञ, एक द्रोह करना और के अकृतज्ञ है, सभी के प्रति प्रेम मैत्री आदि रहता है। ये समझ के सब संग सिद्ध में आ जाते हैं। 26 प्रकार के विष्णु के गुण दिखाए गए हैं, सब संग सिद्ध में आ जाते हैं, संगीन सिद्ध। एक व्यक्ति बहुत कृपालु है, दैन है, दैनता कृपालुता ये उनके क्या होता है, गुण होता है, हैं? गुण है कि नहीं, गुण होता है। क्योंकि भक्ति करने पर चित्त निर्मल हो जाए, छल छल कपट आदि अपने आप दूर हो जाता है। इसलिए भक्ति परेशान वृत्ति तुष्टि पुष्टि खुद निवृत्ति, जितने पर भोजन करते जा रहे हो उतने परिमाण आपकी भूख कम होती जाएगा है? और फिर क्या होगा, न तुष्टि पुष्टि खुद निवृत्ति, खुद निवृत्ति हो जाता है, मेरे और भी भूख नहीं है। और फिर क्या होता है, शरीर हृष्ट पुष्ट हो जाता है। मैंने उदाहरण दिया, जो व्यक्ति जितने परिमाण भोजन कर रहे हैं, यदि उसके शरीर में यदि और कोई पिशाचिनी नहीं हो तो भक्ति कर रहे हैं। भक्ति की बाधक की तो यही है कि पिशाचिनी सब जाए, ये बाधक है कि सबसे बड़े बाधक क्या है, बाधक समझते हो कि नहीं, बाधक बने ऑब्स्टेकल्स। भक्ति के सबसे बाधक क्या होता है, लाभ पूजा प्रतिष्ठा उपासक प्रथम ही करो उपासक छेदन, काम क्रोध आदि ये दूर हो जाता है। ये कैसे होता है, इति पुंस अर्पित, भगवान में अपने को अर्पित करें, समर्पण कर दो, सरेंडर, अनकंडीशनल सरेंडर। भाषण है तब ये 26 गुण आपको धीरे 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 दिखाई पड़ेगा, कृपालु अकृतज्ञ सत्य सम सार मदान्न मौनी, ये सब लक्षण कर रहे। मौनी माने चुपचाप रहते हैं, किसी को बताते नहीं, अपने दुख की कथा दूसरे को बताना नहीं चाहिए। इसलिए हमारे कमरे में एक सुंदर बंगला वो लिखा था, किताब को जो जो मैंने ट्रांसफ़र किया था, शायद वो कहाँ चले गए पता ही नहीं, होगा शायद रघुनाथ भवन में तो किताब में भाव मेरा है। हाँ सुनिए, इस संसार के नियम इसी क्या क्या नियम था उसमें लिखा था, भक्ति के जो है सुखेर कथा हिंसा करे, तुम्हारे सुख हो रहे हैं, समृद्धि बढ़ रहे हैं, दूसरे व्यक्ति आपके ऊपर क्या करेगा, ईर्ष्या करेगा। और दुखेर समय वो सुजोग खोजता है, उसको दुर्बल करने के लिए सुजोग खोज लेता है। सुखेर कथा हिंसा करे और दुखेर कथा सुजोग खोजे। अब ये दुख आता है वो सोचता है, इसको ऊपर से तो बहुत मीठी मीठी बात करते हैं किंतु अंतर हृदय का ठीक है, और भी उसको कैसे दबाया जाए, हैं? तुम धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हो, तुम्हें बढ़ने नहीं दो, ये होता है संसार हैं? आप मेहनत करके अर्थ कमाया, कमा करके दो मंजिल जी बना लिए, आपके पास रहने वाले झोपड़ी वाले बोले अरे हमारे साथ एक ही साथ में रहते झोपड़ी में, आज उसको हम झोपड़ी में ही रह रहे हैं और वो व्यक्ति कहाँ रह रहे हैं, फ्लैट में चले गए, उसके पास पैसा आ गया, ये पैसे कहाँ से आए, उसको टांग तोड़ने के लिए, टांग खींचने के लिए व्यवस्था करते हैं। भाई दोनों व्यक्ति हम झोपड़ी में रहते थे किंतु वो फ्लैट में चले गए और हम वो झोपड़ी में रह गए। इसलिए उनके सुख देख करके, जो व्यक्ति फ्लैट में गए उसका सुख है, उसके सुख देख करके जो झोपड़ी में रहने वाले उसके जो व्यक्ति कहते हैं इसको कैसे दबाया जाए, वो हमारी भांति वो झोपड़ी में रहे, वो आप मुझे छोड़कर क्यों चले, आज एक ही है। इसलिए उसमें लिखा रहता है दुखेर सुखेर कथा हिंसा करे, मन मन आपके हिंसा करता है,
और दुखेर कथा क्या करें सुजोग करें। आपके जो दुख आता है तो वो सुजोग होता है, हाँ यही है, इसके इसी तरह से इसको दबाया जाए। मनुष्य के यही होता है, प्राकृतिक जगत में मनुष्य के यही होता है। देखो आपके पास कोई धन सैलत आ जाए, लाभ पूजा प्रतिष्ठा आ जाए, विद्वान हो जाए, तो दूसरे व्यक्ति जो आपके पास संबंधशील था वो श्रोता ये हमारे से बढ़ते बढ़ गया, बढ़ गया कैसे, इसको भी नीचे गिराया जाए हमारे साथ रहे। तो चलो हम आगे कथा को हम बढ़ाते हैं। भक्ति के संग सिद्ध भक्ति में क्या क्या लक्षण देखे पड़ते हैं, 26 लक्षण जो बताएगा। सद लक्षण, सद कृपालु अकृत सत्य समसार बदान्न मैत्री, इसमें एक होता है क्या स्वरूप लक्षण क्या है, कृष्ण समर्पण आत्मसंग, तार मध्य कृष्ण आत्मसंग, ये स्वरूप लक्षण होता है। कितने लक्षण बताए, 26 ऑफ क्वालिफिकेशन सिम्टम, और उसमें एक जो लक्षण जो कहता है क्या, कृष्ण आत्मसमर्पण, ये स्वरूप लक्षण है। और बाकी क्या है, गौण लक्षण कहा गया। एक व्यक्ति कृपालु है किंतु हो सकता है दैन है, वो दीनता उसमें है किंतु उनके वो कृष्ण समर्पण नहीं है, है? तो उस इधारा नहीं है आत्मसमर्पण है। ये 26 प्रकार जो गुण है ये सब किस में आ जाता है, सब संग सिद्ध भक्ति में आ जाता है। सत्य बात वो सत्य बोलते हैं, सत्यवादी है, ही ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ, वो तो सत्य बोलता है किंतु उसके पता नहीं है सत्य की तात्पर्य क्या है, मीनिंग क्या है, असत्य की मीनिंग क्या है वो भी जानते हैं, पुण्य के मा वास्तव अर्थ नहीं जानते हैं और पाप के वास्तव अर्थ नहीं जानते हैं। मदनिमित्तं कृतं पापं धर्म परिकल्पते, भगवान कहते हैं मेरे निमित्त कोई यदि थोड़ा सा पाप भी हो जाए वही धर्म है। मत त्यक्त्वा, भगवान कहते हैं मुझे त्याग करके यदि सत्कर्म आदि कर रहे हैं है? वो क्या होता है, बेकार हो जाता है। तात्पर्य क्या, कृष्ण में आत्मसमर्पण करके तब भक्ति यदि आचरण करे तो भक्ति बढ़ रहे, समझना चाहिए। जैसे गीत भागवत ये क्या बोले, प्रहलाद महाजन इति पुंसार पिता विष्णु भक्ति चेत नवलक्षणम इति पुंसा, पुंसा माने पुरुषकल, पुरुषकल कल से कौन सा होगा, स्त्री नहीं है क्या, केवल पुरुष ही केवल जो है भक्ति का अनुसरण करेंगे, स्त्रियां भक्ति का अनुसरण नहीं करेंगे क्या। इति पुंसार पिता विष्णु, यह पुरुष का कहने से बद्ध जी के लिए कहा गया, बद्ध जी में होता है ना पुरुष अभिमान होता है, पुरुष अभिमान माने भोक्ता अभिमान, भक्तित्व रहता है मैं भोग्य करता हूँ, भक्तित्व अभिमान है तो स्त्री शरीर किंतु पुरुष अभिमान माने भक्तित्व अभिमान मैं भोग कर किंतु कहने कर कह रहे ये जो अभिमान को जो है अपने भोग अभिमान को क्या करो त्याग दो। इति पुंसार पिता विष्णु भक्ति चेत नवलक्षण, ये नवलक्षण जो भक्ति के क्या करो, पहले अपने को कृष्ण को अर्पण करो, कृष्ण का अर्पण नहीं किया भक्ति जो कर रहे हैं वो शुद्ध भक्ति नहीं हो रहा है। इसलिए उसे कहते हैं हम भक्ति करेंगे कैसे, इति पुंसार पिता विष्णु, विष्णु में अर्पित करो। कथा सुन रहे कथा कीर्तन कर रहे बोल रहे हैं, ये भक्ति है कि नहीं है, कोई सुंदर कथा बोलते हैं तो उसकी कथा बोलना जो सुंदरता जो है बाबू, ये उनके सद्गुण है, जैसे मायावादी भी लोग कहते हैं बहुत सुंदर कथा बोलते हैं, रोचक करके बोलते रहते हैं है? संसार के लोग भी अनेक लोग हैं है? हर शब्द में आपको हंसाएगा। अच्छा यूट्यूब में जाना देखना, हंसाता है आनंद होता है, है? अथवा ऐसे सुंदर कथा बोलते हैं आपकी चित्त आकर्षित हो जाता है, किंतु भक्ति उसमें है कि नहीं है कैसे पता चलेगा,
यही जो है उसे स्वरूप लक्षण के द्वारा कृष्ण आत्मसमर्पण, कितना परिमाण कृष्ण में गुरु में आत्मसमर्पण किया ये देखना पड़ता है। ये व्यक्ति कृष्ण के आत्मसमर्पण नहीं किया, इसलिए मायावादी लोगों के इतने हम जो गाली देते हैं इतने जो करते हैं तात्पर्य क्या है, न कृष्ण में आत्मसमर्पण नहीं है। एक तो भगवान की वो मानते नहीं है, निराकार कहते हैं। अरे जितने पहले कहा था ना उस दिन हम लोग पढ़ा था, भगवान कितने सुंदर स्वरूप है, चित स्वरूप तारी चित चारी तारी कहो प्राकृतिक शरीर है। मायावादी में सबसे बड़े अपराध क्या है, ये चित शरीर को भगवान के चेतनामय शरीर को क्या कहते हैं, प्राकृतिक बुद्धि करते हैं है। चार प्रकार वस्तु में प्राकृतिक बुद्धि होना नहीं चाहिए, महाप्रसाद गोविंद नाम ब्रह्मणी वैष्णव सर्वपुण्यं बतान राजन विश्वासन की जाए अल्प पुण्य पुण्यवान व्यक्ति की जाए, ये चार वस्तु में उसका विश्वास नहीं होता है। भगवत नाम विग्रह महाप्रसाद और वैष्णव ये अपराकित है, है? क्यों आज विचार नहीं किया, कौन जा रहे हैं मुझे पता नहीं है। तो इसलिए कहा जाता है भक्ति जो है आरोप सिद्ध, हम पहले कहते हैं आरोप, साधारण लोगों के लिए पहले आरोप करना पड़ता है, कनिष्ठ अधिकार भी आरोप करना पड़ता है। कनिष्ठ अधिकार में एक होता है गुण होता है सरल विश्वास होता है, किंतु वो जो सरल विश्वास बहुत पतली होता है, पतली समझते हो कोमल शरीर, जहाँ कोमल श्रद्धा से ही कनिष्ठ अधिकार। तात्पर्य क्या, गुरु ने कहा देखो ये विग्रह सच्चिदानंद है, उसको मान लिया, उसका अभी अनुभव नहीं हुआ है, गुरु वाक्य को मान लो, ये कृष्ण ये विग्रह की तुम सेवा करो, तो गुरु वाक्य को विश्वास करके वो कृष्ण सेवा आदि कर रहे हैं। किंतु विघ्न कहीं वो सेवा करते कहीं बाधाएं आ जाए है? तो उसको क्या होता है, क्रोध आ जाता है, ये बेकार इतने समझते हो मैंने कृष्ण पूजा किया मुझे फल कुछ नहीं मिला, मैं भगवान के भजन किया मेरा गाय मर गई, मैं भगवान के इतने दिन सेवा किया और मेरा बेटा मर गया, अथवा मेरा बिजनेस ढप हो गया मैंने नष्ट हो गया, तो उससे क्या करते हैं वो भक्ति को छोड़ देते हैं। तो पहले जो भक्ति जो कर रहे थे हैं, वो क्या भक्ति था, वो केवल आरोपी था वो, और वो कोमल था है। इसलिए कनिष्ठ अधिकारी में लक्षण होते कोमलता कहा जाता है, माने सॉफ्ट भक्ति कहा जाता है, कोई बुद्धि कोई ऐसी कोई आ जाए पदापति आ जाए और भक्ति के छोड़ देते हैं, कहते देखो कितने श्रद्धा के साथ विग्रह सेवा कर रहे हैं, और वही कोई विपत्ति आपत्ति जाए वो विग्रह के लेकर के पानी में डाल देंगे फेंक देंगे, मध्यम अधिकारी में क्या हो रहे हैं, गुण आ रहे हैं प्रेम मैत्री कृपा उपेक्षा आ जाते हैं, मध्यम अधिकारी सद्गुण आ जाता है, ये सद्गुण आ जाते जो जैसे भक्ति रसामृत सिंधु बिंदु में इसकी सुंदर व्याख्या है आरती करो, भक्ति रसामृत सिंधु बिंदु में इसे सुंदर व्याख्या किया, आरोप सिद्ध संग सिद्ध संगेन सिद्ध जयाते संग सिद्ध सत साधु संघ के आदि के द्वारा वो सद्गुण आ जाता है, वो कोई कृपालु होता है अकृत सत्य सम बदान सच बोलते हैं झूठ नहीं बोलते हैं, सच बोलता है सत्य बोलता है, किंतु सत्य की परिभाषा क्या है, कहते यार ये साधु होकर तुम झूठ बोल रहे हो, यदि साधु होकर झूठ क्या बोल रहे हैं, कौन सा झूठ है और कौन सा सच है ये भी विचार करना,
है, तुम ये शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो। कहता मैं शरीर नहीं हूँ ना। बोले साधु क्यों झूठ बोल रहे हो, ये शरीर है। बोले ये तुम्हारे पति नहीं है, ये तुम्हारे बेटा नहीं है, तुम साधु होकर कैसे क्यों कर झूठ बोल रहे हो। मैं बेटा के जन्म दिया, आप कर रहे बेटा नहीं है, किसके ऐसे कैसे हो जाए। इसलिए कहते हैं साधु यदि साधु जैसे करे, साधु झूठ नहीं बोलता है, वो सच बोल रहे, क्योंकि हमारे समझ में नहीं आ रहे। आज नहीं साधु तो करे, ये तुम्हारे बेटा नहीं है भैया, इसके अंदर में जो आत्मा है तुम देखा ही नहीं, वास्तविक आत्मा को नहीं देखा, वो अपने बेटा को देखा, मतलब शरीर को देखा। और वो एक दिन मानने के लिए सब उसे बाध्य होना पड़ता है, जब शरीर बेटा जब मर जाता है, जैसे चित्र, इसलिए तो चित्र को तो महाराज को उदाहरण दिया गया है। तो साधु ये बोलते हैं, साधु को झूठ नहीं बोलता, सच बोलता है। और साधु ये झूठ बोले, वो झूठ नहीं हो सकता बोल रहे। जैसे असत्थमा रणे हत, भगवान ने कहा युधिष्ठिर, युधिष्ठिर कहे मैं सत्यवादी हूँ, कैसे बोल दूँ, दिखाई पड़ा असत्थमा जीवित है। भगवान कहे नहीं आ रहे, तुम बोलो ना, दो बार बोला, तीन बार बोला, युधिष्ठिर बोले मैं तो झूठ नहीं बोलते, सत्यवादी युधिष्ठिर। तो भीम को बुलाया गया, अरे भीम देखो एक हाथी आ रहे, हाथी आ रहे, उस हाथी के नाम था क्या, असत्थमा, पर इसको मारो। भीम ने गदा देकर हाथी को मार दिया। तो अभी तो बोलो, चलो ऊपर के जो वस्तु देख रहे, असत्य बोले असत्थमा रणे हत न कुंजरा और न रोगे, और इतने समय भगवान ने किया कि शंख बजा दी। असत्थमा नाम से कोई हाथी के दृश्य में भीम ने मारा है, न नर न कुंज बा कुंज, नर शब्द यहाँ देख सकते, कुंजर बाद में आ गया है। और भगवान ने ऐसे संजय दी बोलते हाँ। तब द्रोणाचार्य ने क्या कि सब तीर धनुष रख दिया, और उस समय द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न जाकर के उनको गला काट दिया, उनको मार डाला। अच्छा कृष्ण जो बोला जो वो सत्य ही था, किंतु हम समझ नहीं पाए, युधिष्ठिर करने में ही सत्य बनता है। एक प्राकृतिक सत्य और वास्तव सत्य में ये अंतर होता है। भगवान जो बोलते हैं ये वास्तव सत्य है, ये वास्तव सत्य क्या हम समझ नहीं पाते, तो ये झूठ हो। इसलिए तो युधिष्ठिर महाराज के मैं कैसे सत्य बोल दूँ, तो अच्छा ठीक है यही तो बोलो, कुंजर बा नर है और नरवा कुंजर, इतने तो बोले है। तो ये दिखा किसके सद्गुण आ जाए, हो सकते उसकी भक्ति हो गया, ये भी नहीं है, है? किंतु इसलिए कह रहे ये समस्त सद्गुण आना, जो 26 जो सद्गुण उसमें जो 25 जो गुण जो बताया गया वो सब तटस्थ लक्षण में आ जाता है। और एक गुण जो कहा जाता है कृष्ण सर्वात्म समर्पण, कृष्ण समर्पण आत्मा, वो सर्वगुण लक्षण कहा जाता है। बाकी सब गुण जो है तरसा लक्षण में आ जाता है, समझ में, इसी के साथ इसमें इसको समझना चाहिए, अनुभव करना चाहिए। ये सत्य किसको कहते हैं, असत्य किसको कहते, कोई कहता है साधुओं के लिए झूठ बोलते, अरे साधु के लिए झूठ नहीं बोलते, और साधु ये झूठ बोले भगवान के लिए यदि कर रहे हैं तब उसको मना जाए। मत निमित्तं कृतं पापं धन्य धर्म परिकल्पते, भगवान कहते मेरे लिए कोई यदि झूठ पाप कर्म करे वही यथार्थ जो सत्य है, और मुझे तक तो मुझे छोड़ करके कोई यदि सच भी करे सत्य भी करे वही मिथ्या बन हो जाता। आज ये समस्त विचार दिखाए गए, सांसारिक लोग के विचार और एक साधु के विचार में तो इतना ही अंतर होता है। साधु के विचार और एक सांसारिक लोग के विचार में इतना ही अंतर होता है। जो सत साधु जो सात्वी बोलते हैं, किंतु सांसारिक लोग विषयी लोग से समझ नहीं पाते हैं,
यही तो होता है। अच्छा चलो ये सप्तक में कर, ये सप्तक 26 गुण में जो 25 गुण ये बताया गया, किसमें 25 गुण है, एक गुण आ जाए कृष्णा विष्णु है तो भक्ति आगे बढ़ेगी। और 26 गुण 25 गुण आ गया किंतु एक गुण नहीं कृष्णा विष्णु, और सारे गुण क्या हो जाता है, बेकार हो जाता है। आज उनके सप्त बोलना, शौचता, पवित्रता, ये सब क्या है, बेकार हो जाता है। और कृष्ण ही का आत्मसमर्पण हो जाए है, यदि ये 25 गुण भी नहीं रहे तथापि उसे भक्ति में माना जाए है। अरे आरती तो करो आज, और स्वरूप सिद्ध भक्ति जब इसके बाद है स्वरूप स्वरूप ने स्थित होकर के जो अपने भगवान की सेवा आदि करते वो सब है, वो स्वरूप में स्थित होना ये उत्तमा भक्ति में आता है सब। इसलिए तो कह रहे हैं भक्ति के तीन बताया गया, ये आरोप संग और स्वरूप, स्वरूप सिद्ध स्वरूप सिद्ध भक्ति में आ, ये समय लगता है, है? भजन करते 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 धीरे धीरे आगे बढ़े। और चलो आगे आरती करते, आरती करो। फिर शाम को हम लोग वैष्णव सत्ता आलोचना करेंगे।